चिंटू तुमने मेरा रोज बॉस तोड़ दिया, मैं कैसे खाऊंगा? तू साफ कर रहा था। कैसी हरकत है अंकल, मैं तो इसे साफ कर रहा था, ध्यान नहीं दिया, टूट गया। भला मैं क्या कर सकता था? नहीं मुझे यही चाहिए। चिंटू तुम्हें बना कर देना होगा इसे। हम लोग बाहर चलते हैं। అద్దాల మేడలున్నాయే మేడల్లా మంచి సీరలున్నాయే तू आज तो बहुत मजा आया। हाँ पापा। चिंटू देखो मैंने तुम्हारे लिए क्या बनाया है। अरे वाह इतना प्यारा।